बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आलिया ट्रैवल एंड न्यूज़। हम आपके साथ ट्रैवल रिलेटेड इंफॉर्मेशन, न्यू अपडेट और वर्ल्ड वाइड न्यू अपडेट शेयर करते हैं। आज हम आपके साथ एयर सियाल के कैबिन क्रू का यूनिफॉर्म आपके साथ शेयर करेंगे। एयर सियाल जो न्यू एयरलाइन है, हम आपके साथ उसके कैबिन क्रू का यूनिफॉर्म शेयर करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। यह हम आपके साथ एयर सियाल के कैबिन क्रू का यूनिफॉर्म शेयर कर रहे हैं। जैसे कि आप लोगों को मालूम होगा कि एयर सियाल जो है ये न्यू एयरलाइन है जो ऑपरेट हुई है। इसमें हम आपको उसके कैबिन क्रू, एयर होस्टेसेस और फ्लाइट स्टूवर्ड्स के यूनिफॉर्म जो है आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इसमें आपको डिफरेंट स्टाइल के यूनिफॉर्म जो नज़र आएंगे। हमें उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो भी पसंद आएगी, जिसमें हमने आपके साथ एयर सियाल एयरलाइन की कैबिन क्रू के यूनिफॉर्म जो हैं वो आपके साथ शेयर किए हैं। हमें उम्मीद है कि आपको हमारी ये वीडियो भी अच्छी लगेगी। प्लीज़ हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। अपना बहुत ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।